मैं अब रिक्वेस्ट करूंगा वेदांगिनी सिंह आंटी से कि वो आए और गुरुजी का सत्संग शेयर करें। चले गुरुजी एवरीवन, दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम शेयरिंग माय सत्संग विद एवरीवन। आई एम फ्रॉम बॉम्बे, माय नेम इज वेदांगिनी। द फर्स्ट टाइम आई हैड गॉट गुरुजी दर्शन वाज इन द ईयर ऑफ 2000। आई वाज ऑफ एज 7 इयर्स अराउंड दैट टाइम एंड वी वर स्टेइंग इन बॉम्बे, मी एंड माय पेरेंट्स, एंड एवरी टाइम वी गो टू दिल्ली से ट्वाइस अ ईयर टू विजिट माय मामा। My mama would insist that, you know, we must go to Chote Mandir and take Guruji's darshan. I was only 7 years of age. So at that age, you don't really register much and you don't know what to believe and what to not to believe. And whatever I remember of those days, I'll share with all of you all. I remember whenever we would go for dhor, I would see that Guruji would always say a few words to my mother. And at that young age, the only thing I felt was right was that the only way God blesses you was if he said something to you. So then every next time I would go for Guruji's darshan, I would keep praying to in my mind that, please Guruji, please say something to me, say a few words to me, please bless me. So, you know, right from the very beginning of the line, till the time I would reach Guruji's, you know, feet, I would be saying in my mind, ki Guruji, please, you know, say something to me, say, just look at me, or, you know, aap apna sar hame haath pe rakh do, or just say something. But Guruji never said anything to me. And I tried everything. I would either stand behind my mother and nothing would happen. Then the next time I would stand in front of my mother, or I would, you know, try to stay longer, wouldn't get up. But the moment I would reach Guruji, Guruji's head was always in the other direction. And at around that age, I was also suffering from eczema. And my eczema was very bad. So I would break out into rashes all over. And I was in a very bad condition at that age. And I desperately wanted to be healed of it. Because when you're so young, you don't know, you don't understand what's happening with you. And every time I would go back home in the car, and I would be, you know, Guruji didn't hear my prayer. And I would always be disappointed. But I was so wrong. Because that's one day. And if I look back at my journey in my life and all that I've gone through, I know that Guruji took me under his wings. And from that very first day that I entered his darbar till now, he's only and only done the best things for me. He's only done the best things for me. He's cleared all difficulties in my path. He's made everything right for me. And I really can't think of what my life would have turned out had Guruji not been in my life. So this was 2000 when we first saw Guruji. And over the span of 2-3 years after 2000, I must have visited Guruji's Chote Mandir 6 to 7 times. After that, in the year 2001, at the very end of 2001, I had a wrong medication that was prescribed to me, which led to my eczema really flaring up. And then I was hospitalized immediately after that for a good week. And then after that, I was brought back home and I was bedridden. So if it wasn't my eczema that was bad, it was just the wrong dosage of a medicine that was given to me that led to that condition. And so those 2-3 months were very difficult for me. It was also very difficult for my family because my mother was expecting a second child, my younger brother, at around that time. So it was a very, very difficult time for the whole family. And I still remember when I had to go back to school, when I had to return to school, after I was allowed to go back to school. When you're coming back to school after 3-4 months of missing your classes, everybody looks at you in a different way. They don't understand you. Kids are a little mean to you. But the only one thing I know is that no matter what that entire episode was, the period of sickness was for me, it did no damage to me. And when I say no damage to me, I mean it didn't hamper my self-confidence in any way. If I look back to that day, the only thing I know is that I just remember the incidences. But if somebody were to look at me, nobody would ever think that this girl has ever had a case of eczema in her life or that it went to that extent. Eczema is a disease that doesn't go. It stays with you. But if you take care of yourself, if you eat the right food, you're always able to control it. So this was around 11 or 12 years of age when after that incident, my eczema started subsiding, and year after year, my skin became more manageable. After this period, my parents had, my father was transferred to Saudi Arabia. He was transferred there for a tenure of 10 years, and my parents then put me in a boarding school.
So I feel very ashamed when I admit this, but during my boarding school years and then my college years, I didn't pray that much to Guruji the way I should have. Even though Guruji never left my side, he was always there with me. And when I say always there with me, I mean it like a father. He, any phase in my life, he was always with me, always supporting me, and always ensuring the best outcome came and everything worked in my favor. So now fast forward to year 2016. In year 2016, I've just graduated out of college and I was staying at home and applying for certain professional exams. So during this period, I had another bout of illness. I was diagnosed with anemia. And the symptoms of anemia is very subtle, so you never realize it until you get your blood test done for the same. At the same time, right before we got to know that I had anemia, my mother had connected with the Bombay Mandir in Bombay. And we had been in Bombay for good 2 to 3 years, but we didn't know that Guruji had a Bombay Mandir here. There was an ashram for Guruji here. And it just so happened that when I was about to be, when I had anemia, at that very moment, my mom and then through my mother, I also got connected with the Bombay ashram. And the way we got to know I had anemia was also very, I just had very, very mild symptoms of, dizziness in the morning, and not feeling very tired, having fatigue, not being able to operate to my, full potential. And any time I would tell anyone about my symptoms at home, everybody would just brush it aside, thinking, maybe it's just a mild viral. And during these, the first 2 weeks of my anemia, I was doing everything normally. I would go out for a run in the evening, and God knows at what speed I would run. Then one fine day, I just told my mother, no, I think there's something serious. We must go show it to a doctor. And we didn't even go to any fancy or big hospital in Bombay. We just went to a local GP nearby, thinking there must be just some symptoms of flu. The moment we entered the clinic, the doctor had a feeling that it was anemia, but he didn't want to scare us. So he just told me to give a blood sample here. We'll run a few tests and ensure that your vitals are in order. Then the next day, he gives us a call, says, I want you to come and meet me in the clinic. And the call seemed very serious. So I was like, doctor, show up, can you tell me what the condition is? What have you found in my reports? He said, no, I need you to come here and come with me. You'll come with your family immediately. So that very day, my mother had gone to Guruji's Mandir. So it was only me and my father who went to visit the doctor. We walk inside the clinic and he shows me my report. And my report showed me that my hemoglobin levels had dropped to 4.8. 4.8 is very, very, very low. It's so low that he couldn't even imagine how I managed to walk inside his clinic without having to, using any support. And at that time, when I saw my report, the only thoughts that were coming in my mind were that I could have just fainted anywhere on the road. While running, I could have fainted. While going out for errands, I could have fainted. But it was only through Guruji's protection that nothing of that sort ever happened. And at the right moment, we were able to identify that I had anemia. After that, then my treatment began and we didn't know the cause for anemia. So we knew I was losing blood, but we didn't know what was triggering this. And we had to begin the elimination process. So that's the period when the doctor put me through a lot of scary tests. And, one by one, he said, this could be an organ failure, or this could also be, your liver may not be working properly. And one by one, we just kept giving test after test. And thanks to Guruji's mercy, every test came positive and there was no sign of worry. But one thing I remember clearly is we were not able to process the entire situation while it was happening. So even though when we were told I had anemia, we weren't getting scared. Every time we went for a test and when the test came positive in my favor, then we realized, okay, I just had a test to see that my organs were working properly. So at no point of this journey were we scared over, we never felt the weight of the entire situation. And when my treatment began,
generally when you have a name and your level drops so low, the quickest and the first solution that comes to any doctor's mind is a blood transfusion. And blood transfusion also comes along with its own side effects. But for some reason, my doctor was against giving me a blood transfusion, and he simply put me on glucose drips. That's all he put me on to. He said, we'll give you glucose drips every alternate days, and let's see how your condition improves. You won't believe, within 2 weeks, I'm not lying, within 2 weeks, with no blood transfusion, with no strong medication, and there was no other doctor that I had consulted, my hemoglobin went from 4.8 to 13 in just 2 weeks' time. And during this process, we didn't do anything. We didn't go to any other doctor. We were just with this doctor, and it was only simple blood transfusion. And I know one thing clearly that happened during this period was one day when I got to know about my anemia, I was very upset. And I was just thinking to myself, and I was looking at Guruji Swaroop in my room, that, you know, Guruji, I've been a good child. I do the right things. I take care of my health. I exercise. I don't have any bad habits. I don't do anything wrong. I look after my body. So, you know, how could this happen to me? How could something so serious, you know, happen to me? And I was almost in tears. And that moment, I remember looking at Guruji Swaroop, and a voice echoing in my mind, which said, "Ki thandra." And the moment I heard that, I knew I was going to be fine. I knew nothing wrong would happen, and that in a week or 2 weeks' time, I would be fine. And that's what happened. In 2 weeks' time, I was fine. I also remember during that period, I had a dream. And up until now, and before that, I've never had Guruji's dream. I've never seen Guruji in my dream. But this dream I remember clearly, where Guruji was in his yoga clothes, and it was a big angan, and he was coming out from some room. And then he was sitting on his chair, and there was one couple in front of him. They were taking blessings from Guruji. And in the middle of all of this, he just looks at me, and I'm sitting very far away. And just for a split second, he's just looking at me. And then he looks away, and before you know, he then just disappears, and there my dream ends. But these two defining moments of my life, my anemia and my eczema, they were points right before the big events, before the big periods of sickness, that Guruji entered my life. The first time he entered when I was 7. After that, he's always been with me, but I wasn't a good disciple, I can say, because maybe samajh nahi thi, and also I was very young when I saw Guruji at that point of time, that I didn't realize what Guruji was during my schooling years and after that. But I'm so, so grateful. I'm so, so thankful that I was able to reconnect, and the Bombay Mandir is here. And it's so unfortunate that it's a lockdown period and none of us can go back to the Mandir for some time. But it's those Saturdays and those Sundays that really gives you peace, and it just takes all your worries and stresses away. I can't emphasize enough what Guruji has done for me. These are just two life events that I've mentioned today, but it's ongoing. It's every day, and it's through small things that I know Guruji irons out things for me, and he makes my life simpler, easier, and more happier for me. I don't know what I would have done or what I would have been without Guruji. I am only and only because of him. If there's anything to me, it's only because of Guruji. And he is a father figure to me. He has taken me under his wing. And today I can say I understand that, you know, when I was 7 and when I used to pray relentlessly in my mind, asking Guruji to say a word to me, and he never said it, because maybe that wasn't meant for me. Maybe my darshan, my blessing from Guruji wasn't to have him speak to me. Maybe our relationship was silent. So maybe he spoke to my mom. He may have spoken to my other family members. But I know the things that he's done for me, I mean, I can't say what the kind of things he's done for me and also for my family. That's all, uncle. That's the satsang I wanted to share today with everyone. Jai Guruji. Thank you so much. मैं रिक्वेस्ट करूंगा अमन मोहंता आंटी अंकल से कि वो आए और गुरुजी का सत्संग शेयर करें। मेरा नाम अमन मोहंता है। मेरे पेरेंट्स और मैं गुरुजी से 2003 में जुड़े थे।
पापा मम्मी के बहुत एक क्लोज फ्रेंड थे जो पापा और मम्मी को गुरुजी के पास लेकर गए थे छोटे मंदिर में। पापा मम्मी ने गुरुजी के पास जाना शुरू किया नवंबर 2003 में। इमीजिएटली मैं उस टाइम क्लास 11 में था स्कूल में, मैं इमीजिएटली मम्मी पापा के साथ जाना शुरू नहीं किया। एंड मुझे लगता था कि मम्मी पापा तो पहले कहीं और जाते थे, फिर कहीं जाते थे, फिर कहीं जाते थे, एंड ये उनका चलता रहता है एंड मुझे इसका पार्ट नहीं होना, इसलिए मैं नहीं गया। और मम्मी पापा हफ्ते में चार दिन थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे पापा के फ्रेंड के साथ चारों दिन मंदिर जाते थे एंड उन्होंने भी मुझे कभी फोर्स नहीं किया एंड कि आपको भी चलना है या ऐसा कुछ है। बट सडनली नवंबर में मुझे अंदर से ही लगा कि नहीं, मुझे भी जाना चाहिए। एंड संगत जी, आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैं गुरुजी से जुड़ा 2003 क्लास 11 में, तब कहीं ना कहीं शायद कुछ एक सेल्फिश रीजन भी था। उस टाइम मैं आईटी जेई की प्रिपरेशन कर रहा था एंड मुझे लगा कि अगर मैं गुरुजी के पास जाऊंगा तो मुझे शायद ब्लेस करेंगे एंड मेरे आईटी में होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। मैंने मंदिर जाना शुरू किया मम्मी पापा के साथ। वहां पे जो एक्सपीरियंस था छोटे मंदिर जाने का, दैट इट्सेल्फ अगर उसको मैं आइसोलेशन में देखूं तो वो एक्सपीरियंस इन इट्सेल्फ वाज बहुत ब्यूटीफुल था। वहां जाते थे, बाहर जोड़े उतार के आप अंदर जाते थे। उस टाइम बच्चों को ज्यादा आज्ञा नहीं थी नीचे बैठने की, तो मेरी छोटी सिस्टर और मैं, हम लोग ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाके बैठते थे एंड फिर लंगर के लिए नीचे आते थे। गुरुजी के दर्शन, बस उनको देखना ही, मतलब ऐसा लगता था कि मतलब कुछ कुछ बहुत ही अलग और कुछ डिफरेंट हो रहा है। पर्सनली कभी ऐसी इच्छा नहीं हुई कि गुरुजी से बात करें, उनसे अपने सवाल करें, पर हाँ मन ही मन में पूरे टाइम गुरुजी से प्रे करता रहता था कि गुरुजी मेरा आईआईटी जेई में करवा देना। तो चलता रहा, मतलब 2003-2004 गुरुजी के पास जाते रहे, साइड बाय साइड में स्कूल में अपनी जेई की प्रिपरेशन कर रहा था। 2005 में मेरे बोर्ड एग्जाम्स के टाइम पे मुझे सडनली चेस्ट पे, बैक पे और साइड में बहुत सारे ब्लिस्टर्स हुए और अंदर हल्का हल्का चेस्ट पेन होने लगा ड्यूरिंग द एग्जाम। तो मुझे लगा कि शायद हो सकता है ब्लिस्टर्स होंगे एंड शायद गैस हो गई होगी, बट ये परसिस्टेंटली रहा 3-4 दिन। तो मैंने पापा को कहा कि ऐसा कुछ हो रहा है एंड क्या करना चाहिए। तो जो हमारी फैमिली फिजिशियन थे उनके पास गए हम, उन्होंने कहा कि नहीं आप किसी स्किन डॉक्टर को दिखाइए, बोर्ड एग्जाम का टाइम है, इट कैन बी क्रिटिकल। तो हम गए एक स्किन डॉक्टर के पास, स्किन डॉक्टर ने पूरा एनालाइज किया एंड बोला, एंड ही वाज, जब उसने डायग्नोसिस किया तो वो खुद ही शॉक में था। बोला आपको ये जो हुआ है, दिस इज अ रीअकरेंस ऑफ द चिकन पॉक्स का वायरस, इट इज कॉल्ड हर्पीस जोस्टर एंड आप 1 in 50,000 ऐसे केसेस हैं जिसमें को इसमें बिल्कुल पेन नहीं हो रहा है, अदरवाइज ये डिसीज ऐसी है जिसमें आप अपना हाथ मूव भी नहीं कर सकते। एंड एनीबडी जिसने भी रिसेंटली अपने क्लास 12th के एग्जाम दिए हैं उसको समझ में आएगा कि आपके बोर्ड के एग्जाम्स चल रहे हैं, आपने 2 साल से जेई की प्रिपरेशन करी हो और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए कि हाँ अब आप बोर्ड के एग्जाम दे ही नहीं पा रहे, तो इट कैन शैटर योर लॉट। बट गुरुजी सॉर्ट ऑफ टुक अवे द मोस्ट ऑफ द पेन और द डिफिकल्टी जो आनी थी उसके साथ एंड आई गेव माई एग्जाम्स नॉर्मली। इनफैक्ट मैंने इंजीनियरिंग ड्रॉइंग का एक सब्जेक्ट लिया हुआ था, मैंने उसका एग्जाम दिया विच इज ऑल बेस्ड ऑन योर एक्यूरेसी एंड प्रिसिशन ऑफ योर ड्रॉइंग, बट वो भी मैंने एग्जाम नॉर्मली दिया एंड आई गेव माय बोर्ड एग्जाम्स। मई जून में जेई का एग्जाम भी दिया। उस टाइम गुरुजी ड्रीम में आए और ड्रीम में ऐसा था कि मैं वो छोटे मंदिर की जो पहली 2 सीढ़ियां हैं वो चढ़ रहा था, गुरुजी वहीं सामने खड़े थे और गुरुजी ने बोला जा तेरा आईआईटी विच करा देता एंड मैं बहुत खुश हुआ कि चलो अब तो गुरुजी ने करा दिया। एंड मन तो लालची है ही, उस टाइम लग रहा था कि अरे पता नहीं अब तो मतलब क्या हो जाएगा, ये मिल जाएगा वो मिल जाएगा। आईटी का रिजल्ट आया मेरा, आई गॉट थ्रू विद गुरुजीज ग्रेस एंड आई देन बेस्ड ऑन माय रैंक टुक द इकोनॉमिक्स प्रोग्राम इन आईटी। वो उसी साल इकोनॉमिक्स का प्रोग्राम शुरू हुआ था आईटी में एंड ऑनेस्टली जब मैंने वो लिया तो एट द इंस्टेंट आई वॉज नॉट वेरी हैप्पी कि अरे मुझे तो इंजीनियर बनना था, ये मैं आईटी में जाके इकोनॉमिक्स क्या पढ़ रहा हूँ। बट ठीक है, पापा ने समझाया एंड कहा कि चलो चलते हैं।
4-5 साल जो आईटी की जर्नी रही संगत जी, उसमें आई रियलाइज कि हैड इट बीन टू मी, मैं कुछ और ही ले लेता, कुछ और ही करता. बट अब मैं जब पीछे देखता हूँ अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपनी पर्सनल लाइफ, आईआईटी जाना, वो 5 साल वहाँ रहना, वहाँ जो सीखा, जिन लोगों से मिला, दैट हैज बीन अ वेरी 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 मीनिंगफुल पार्ट ऑफ माय लाइफ. एंड गुरुजी ने जिस प्रोग्राम में भी मेरा करवाया, वो ऐसा है कि मतलब जो उस टाइम पे एक बच्चा सोचता है कि मेरे को कोई क्यों लेना है प्रोग्राम, आज की डेट में एंड इनफैक्ट हमारे टाइम से ही इकोनॉमिक्स प्रोग्राम इज नाउ वन ऑफ द टॉप रैंक्ड प्रोग्राम्स इन आईआईटी. तो समझ में मुझे ये आया उसके बाद कि कई बार ऐसा लगता है कि कुछ चीजें हो रही हैं जो ऐसा लगता है कि अरे यार उन्होंने ये क्या किया, मुझे तो ये चाहिए था, ये क्या दिलवा दिया, ये क्या हो गया. बट कहीं ना कहीं विद एक्सपीरियंस ही, मैं संगत जी ऑनेस्टली बोलूंगा, मुझे भी ये बात समझ में आई. एंड अगर आप मेरी चीजों से समझ सकते हैं तो प्लीज उसको लीजिएगा कि इट इज मतलब वो ही नोज बेटर देन एनी वन ऑफ अस कि हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है. हमें तो कल का भी नहीं पता कल क्या होगा, एंड ही नोज एवरीथिंग, आगे पीछे क्या है, किसका क्या चिट्ठा है, क्या बैलेंस शीट है, क्या फ्यूचर है, उसके लिए क्या करना है, कैसे करना है. आईटी के जो 4-5 साल थे उसमें जाके धीरे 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 वो सिंकिंग शुरू होना शुरू हुआ कि गुरुजी से जो जुड़े हैं, दिस अपॉर्चुनिटी, ये इज नॉट अबाउट कि गुरुजी ये दिलवा देना, गुरुजी वो करवा देना, इसका कुछ और बड़ा मीनिंग है और होगा. आईटी के टाइम ही 2009 में मैं कुछ सोशल सर्विस के हिसाब से और कुछ स्टडी के हिसाब से मैं इधर सिक्किम गया था. वहां पे जब मैं था उस टाइम पे आई वॉज स्टेइंग इन अ विलेज ओनली, एंड एक बहुत मेजर साइक्लोन हिट किया था उस एरिया को उस टाइम में, एंड काफी ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुई थी. इनफैक्ट जिस विलेज में मैं था वहां भी, वहां पे गुरुजी ने कुछ मुझे ऐसा दिखाया विद सॉर्ट ऑफ वॉज द कल्मिनेशन ऑफ व्हाट प्रोबेबली आई एम सॉर्ट ऑफ ट्राइंग टू से, कि वहां पे मैंने कुछ छोटे बच्चों को देखा हु इन द डेप्थ ऑफ द साइक्लोन, पूरा गाँव तहस नहस हुआ हुआ है, दे वर हैप्पी, आराम से चल रहे थे, खेल कूद रहे थे, एंड यू कुड सी कि दे हैड लेफ्ट इट ऑल ऑन देयर पेरेंट्स, कि हाँ वो तो हैं, वो संभाल ही लेंगे. एंड दैट इज द मोमेंट व्हेन इट क्लिक्ड मी कि हाँ गुरुजी भी वैसे ही हैं, हु विल टेक केयर ऑफ अस इन द आई ऑफ द स्टॉर्म, या हम लाइफ में कहीं भी कहाँ भी हों, ही विल टेक केयर ऑफ अस एंड वी जस्ट हैव टू लिव आवर लाइफ लाइक दोज लिटिल किड्स, कि जो आपको अपॉर्चुनिटी मिली है उसे अच्छे से यूज करें एंड लिव योर लाइफ टू द फुलेस्ट, लीव एवरीथिंग टू हिम. उसके बाद आईआईटी के बाद संगत जी व्हेन आई ग्रेजुएटेड आई केम टू बॉम्बे. मैंने यहाँ पे एक जॉब ज्वाइन किया एंड फॉर वर्क ओनली माय कंपनी सेंट मी टू न्यूयॉर्क फॉर अ मंथ. ये बात है दिसंबर 2010 की. न्यूयॉर्क गया, वहाँ पे आए 3-4 हफ्ते, काफ़ी काम किया, काफ़ी लोगों से मिला, सब कुछ किया. जस्ट बिफोर आने से 1 हफ्ता पहले मैं बॉस्टन से न्यूयॉर्क वापस आ रहा था एंड कहीं रास्ते में आई ड्रॉप्ड माय पासपोर्ट एंड आई पैनिक्ड अ लॉट. मे बी अगर कोई और होता तो वो पैनिक शायद उतना नहीं करता, मुझे नहीं पता, बट मेरी सिचुएशन ऐसी थी कि मुझे तो ऐसा लगा कि लाइक दिस इज द एंड ऑफ द वर्ल्ड, कि अब तो पता नहीं क्या हो जाएगा, कैसे हो जाएगा. मैं पुलिस स्टेशन गया, वहां पे मैंने उसकी कंप्लेंट करी, अगले दिन जाके मैंने बाकी प्रोसेसिंग भी की, बट वो रात तो मेरी रोते रोते निकली एंड फोन पे भी मेरी मम्मी से बात हुई एंड यहाँ इंडिया में, एंड आई वाज लाइक वेरी वेरी अपसेट. एंड हुआ क्या उसके बाद, जब मैं रात को सोया गुरुजी ड्रीम में आए एंड उन्होंने मुझे अच्छे से डांटा, मुझे आज भी याद है, मतलब उन्होंने बहुत अच्छे से मुझे डांटा. सुबह उठा तो मेरी और हालत खराब कि अरे गुरुजी ने डांटा तो मतलब अब तो कुछ भी नहीं हो सकता. बट मम्मी ने मुझे समझाया, तभी उनको भी उसी टाइम पता चला था कि किसी और भी संगत के साथ ऐसा हुआ था कि गुरुजी ने बोला, समझाया था कि अगर वो तुमको डांट रहे हैं तो वो तुम्हें नहीं तुम्हारे कष्टों को डांटते हैं. एंड संगत जी वैसा ही हुआ. 2-3 दिन तक मैं अपनी अलग स्ट्रगल करता रहा पासपोर्ट की, इधर उधर इधर उधर. सडनली 2 डेज बिफोर आई वॉज सपोज टू कम बैक, मुझे वहां पे एक फेसबुक पे एक रैंडमली किसी का मैसेज आया कि अमन आई फाउंड योर पासपोर्ट ऐसे ऐसे यहाँ पे, आप आके उसको प्लीज कलेक्ट कर लीजिए. नाउ संगत जी काफी लोगों को लगेगा कि हाँ ये तो हो सकता है, बट हाँ लाइफ में बहुत चीजें हो सकती है,
बट दी प्रोबेबिलिटी कि किसी को मेरा पासपोर्ट मिले, उसको सही बंदा फेसबुक पे भी मिले, उसको वो टाइमली कॉन्टैक्ट करे और पासपोर्ट, इनफैक्ट वो रहते वहीं थे जहाँ पे मेरा अपार्टमेंट था उससे दो ब्लॉक दूर, एंड आई गॉट द पासपोर्ट एंड केम बैक होम सेफली. संगत जी, फॉर मी दी ये इंसिडेंट का इम्पोर्टेंस इज नॉट कि मेरा पासपोर्ट मिल गया या क्या हुआ या क्या नहीं. फॉर मी एट दैट टाइम इट वॉज मोर लाइक कि आई वॉज इन डिस्ट्रेस. हर एक के लिए डिस्ट्रेस की डेफिनेशन अलग हो सकती है. किसी के लिए डिस्ट्रेस लाइक फॉर मी इन दैट सिचुएशन वॉज लूजिंग माई पासपोर्ट, किसी के लिए हेल्थ, किसी के लिए कुछ भी हो सकता है. वॉट आई फेल्ट एट दैट टाइम वॉज ही टेक्स यू टेक्स केयर ऑफ यू इन योर डिस्ट्रेस. आप शायद उस टाइम उन पर गुस्सा करें, आप भूल जाएं, आप कुछ भी करें, बट समवेयर ऑलवेज इन द हाइंडसाइट यू विल रियलाइज, यू विल फील, जैसे मेरे से पहले वेदांगिनी आंटी ने भी बोला कि ही यू विल फील व्हेन यू लुक बैक कि वो आपके साथ हमेशा थे एंड ही वाज सॉर्ट ऑफ टेकिंग यू थ्रू दैट, एंड इफ नॉट फॉर हिम द सिचुएशन कुड हैव बीन फार फार वर्स. गुरुजी, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करूंगा टू 2012 जनवरी. मैं यहाँ बॉम्बे में था, मेरे मम्मी पापा और मेरी सिस्टर दिल्ली में थे. मम्मी पापा गुड़गांव में एक सत्संग में गए थे भाटिया आंटी के यहाँ पे, एंड सत्संग में पापा ने सेवा करी, सत्संग भी शेयर किया जो वो काफ़ी फ्रीक्वेंटली नहीं शेयर करते थे. एंड उसके बाद वो वहाँ से निकलने वाले थे कि एक अंकल ने उनको पीछे से बुलाया कि अरे आप मेरा सत्संग भी सुन के जाइए. एंड पापा मम्मी वापस गए एंड वहीं खड़े थे, एंड इतने में पापा सडनली वहीं पे कोलैप्स होते हैं, एंड देन विद इन फ्यू सेकेंड्स और मिनट्स इन पापा गुरुजी के ही चरणों में पापा लेफ्ट हिज फिजिकल फॉर्म एंड गुरुजी ने उनको अपने पास बुला लिया. इट वाज ऑन द फेस ऑफ इट गुरु संगत जी वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन फॉर ऑल ऑफ अस, क्योंकि मैं यहाँ पे था, मम्मी अदिति मेरी छोटी सिस्टर वहां पे थे, एंड आई इमिजिएटली रीच देयर. बट वैसे ही अब जब मैं वापस देखता हूँ उस सिचुएशन पे, एंड जब अभी जो लोग उस टाइम हमें देख रहे थे, हमारे साथ थे, उनसे अगर अभी बात करें तो उनको हमेशा यही लगता है सबको कि मतलब दे नेवर फेल्ट, उनको किसी को नहीं लगा, मेरी तो मैं तो क्या ही बताऊँ अपनी सिचुएशन उस टाइम, कि वी आर इन डिस्ट्रेस या हमें ऐसा लग रहा है कि इट इज द एंड ऑफ द वर्ल्ड. एंड उनको हर एक को लगता रहा कि इन तीनों का गुरुजी पे फेथ इतना ज्यादा है कि दे इन तीनों को लग रहा है कि इनके पापा को जेन्युइनली गुरुजी ने ही अपने पास बुलाया है. संगत जी, दिस इज 2012, हमें गुरुजी से जुड़े हुए 9 साल हो गए थे. उन 9 साल में हार्डली कोई हमारे रिलेटिव या फैमिली मेंबर गुरुजी से जुड़े थे, बट उसके इमीडिएटली बाद इतने सारे हमारे रिलेटिव्स और फैमिली मेंबर गुरुजी से जुड़े, जस्ट बिकॉज दे विद देयर ओन आईज दे सॉ कि गुरुजी ने कैसे इन तीनों को अपने हाथों पे रखा हुआ है थ्रू द टफेस्ट ऑफ द टाइम्स, बी इट इमोशनली, बी इट फाइनेंशियली एंड बी इट पर्सनली. अब ऐसा है संगत जी, हमारी फैमिली में अगर हम देखें तो मेरे एक चाचा वो अपने शहर के कोऑर्डिनेटर हैं, एक मेरी बुआ है वो यूएस में एक शहर में सत्संग कराती है, एंड इट इज जस्ट मतलब लाइक जैसे पूरे वर्ल्ड में वैसे ही फैमिली में भी इट इज जो गुरुजी को लेके आस्था है सबकी वो बढ़ती गई. अब 2012 जनवरी में ये हुआ, कहीं ना कहीं हम तीनों को पता था कि एंड ये फेथ था पूरा स्ट्रॉन्ग कि ये गुरुजी ने ही कराया है, एंड दिस कुड नॉट हैव हैपेंड विदाउट हिम. एंड कि द फैक्ट कि ये दरबार में हुआ, एंड अगर आप सोचें संगत जी अपना लॉजिक लगाएं उसमें, तो इट कुड हैव बीन कि हाँ वो उनको वो जो एक और संगत थी वो नहीं रोकती, वो गाड़ी में होते, वो गाड़ी में हो सकता था, इट कुड हैव बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं, बट वो दरबार में हुआ. उसके बाद जो सब कुछ गुरुजी के अंडर हुआ तो हमें था कि हाँ ये गुरुजी ने कराया, बट फिर ना फिर भी कहीं ना कहीं सवाल तो रहते हैं कि गुरुजी आपने इतने लोगों को इतनी लाइफ दी तो पापा का लाइफ क्यों नहीं एक्सटेंड किया. एंड माई सिस्टर केप्ट आस्किंग दिस क्वेश्चन परसिस्टेंटली इन हर ड्रीम्स और इन हर प्रेयर्स टू गुरुजी. गुरुजी ने उसको प्रेयर में ड्रीम में सॉरी अपने और पापा से मिलवाया, बात कराई पापा से. पापा ने उसको बोला कि मुझे गुरुजी ने ही बुलाया है और मैं यहाँ पे हूँ, बहुत सेफ हूँ और तुम लोग बिल्कुल चिंता मत करो. एंड कहीं ना कहीं हमें इंडिकेट किया संगत जी कि अब उनका
ऑन दिस अर्थ टाइम हो गया था एंड ही हैड टू गो टू हिज नेक्स्ट डेस्टिनेशन ऑन द जर्नी ऑफ द सोल, बट कहीं ना कहीं वो भी उसके साथ एश्योरेंस गुरुजी ने खुद दिया थ्रू माय सिस्टर की पापा एंड गुरुजी हमेशा हमारे साथ हैं एंड वी डोंट हैव टू वरी अबाउट एनी ऑफ इट ऑल. उसके बाद मैं एक साल बॉम्बे में रहा, मेरी सिस्टर थर्ड ईयर कॉलेज में थी तो मम्मी एंड वो वहीं पे रहे एंड उस टाइम पे स्पेशली दिल्ली वाज नॉट कंसिडर्ड वेरी सेफ स्पेशली फॉर वुमेन लिविंग अलोन, बट हमारे जो लैंडलॉर्ड थे उस टाइम पे वो इतनी अच्छी फैमिली, वो भी कहीं ना कहीं आई वुड से कि गुरुजी की ब्लेसिंग थी कि हम उस टाइम मम्मी पापा उस अपार्टमेंट में थे कि नीचे वो वाली फैमिली थी हु टुक केयर ऑफ मम्मी एंड माय सिस्टर एज इफ वो उनकी खुद की फैमिली थी. ये दोनों बिंदास अपने आप गाड़ी लेके बड़े मंदिर भी जाते थे एंड मुझे चाहे डर लगता रहे यहाँ बॉम्बे में कि अरे इतनी रात को ट्रैवल कर रहे हैं, बट दे नेवर फेस्ड एनी इशू इन द टाइम जब ये दोनों वहाँ अकेले थे एंड जब भी किसी चीज की जरूरत पड़ती थी वो कहीं ना कहीं से हेल्प वुड कम एंड थिंग्स वुड गेट डन फॉर देम एंड चलता रहा. एंड मैं यहाँ पे काम कर रहा था, दिस वाज नाउ 2012 एंड एंड 2012 एंड में ही इन माय वर्क आई गॉट अ चांस टू मीट यहाँ पे डॉक्टर रघुराम राजन, आरबीआई के प्रीवियस गवर्नर. एंड उस मतलब कॉलेज टाइम से ही अब इकोनॉमिक्स पढ़ी थी तो रघुराम राजन के तो बहुत बड़े फैन थे ही और आज भी हैं, तो उनसे वहाँ उस मीटिंग में मिला एंड उन्होंने तब दिल्ली में मिनिस्ट्री ज्वाइन करी थी एज चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड मिला एंड कहीं ना कहीं एक इच्छा थी कि इनके साथ काम करने का मौका मिल जाए तो मतलब नथिंग लाइक इट. तो जस्ट मैंने अपना एक सोचा, उनका ईमेल आईडी मिला था मुझे एंड आई रोट हिम एन ईमेल कि ऐसे ऐसे आई हैड मेट यू इन दिस मीटिंग एंड आई वांट टू वर्क विद यू, एंड मैंने वो मेल करके छोड़ दिया 2013 एंड मैं भूल गया, मैंने कहा ये तो हाँ लॉन्ग शॉट है, पता नहीं होगा कि नहीं होगा एंड लेट इट बी. 2013 अप्रैल में ही हिमसेल्फ सॉर्ट ऑफ रोट बैक saying ki aman if you are interested like why don't we talk, and a man of such a big stature such a big reputation matlab wo unke liye to aisa hai ki wo jisko chahe usko kar sakte the, without taking an interview just on two phone calls he offered me an opportunity to work with him in the ministry of finance. and sangat ji professionally jo unke sath us time kaam karne ka mauka mila, I don't think matlab मनी कॉन्टैक्ट एनी थिंग मतलब इवन नोइंग आप चाहे उस टाइम क्या प्राइम मिनिस्टर को भी जानते हो, वो वर्क अपॉर्चुनिटी 2013 में एज एन इकोनॉमिस्ट जो कुछ सीखने को मिला वहां पे गिवन उस टाइम जो सिचुएशन थी, इट कैन ओनली बी बिकॉज ऑफ हिज ब्लेसिंग्स, इट कैन ओनली बी टर्म्ड एज डिवाइन इंटरवेंशन. तो गुरुजी ने मुझे वो अपॉर्चुनिटी दी, वो वहां पे मैंने उनसे बहुत सीखा, बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा. वहां रहते रहते घर पे ही था मैं, वहां पे मुझे संगत जी आए, वो बारिश का टाइम था दिल्ली में एंड मुझे डेंगू हो गया एंड उस टाइम पे मम्मी एंड मैं ही थे वहां दिल्ली में एंड शी वाज टेकिंग केयर ऑफ मी ऑल ऑन हर ओन एंड डेंगू में वो 103 104 का बुखार जिसमें डिलेरियम और न जाने क्या था एंड कहीं ना कहीं ही सॉर्ट ऑफ टुक अस थ्रू इट टू द एक्सटेंट की एक बार ऐसा हो गया था कि प्लेटलेट काउंट इतना ज्यादा डिप कर गया था कि आई हैड टू बी एडमिटेड टू हॉस्पिटल. तो मम्मी ने वही नीचे जो भैया रहते थे उनके साथ मुझे हॉस्पिटल लेके गए, वहां हॉस्पिटल बेड पे रखा. आए मैं 10 मिनट लेटर हॉस्पिटल बेड पे, वो डॉक्टर कुछ डिटेल्स ले रहा था. सडनली मम्मी को लगा कि डॉक्टर ठीक नहीं है, हमें यहाँ से चलना चाहिए. हम वहां से चले गए संगत जी, दूसरे हॉस्पिटल में गए, सारे बेड्स फुल एंड जो भी दिल्ली में रहता है एंड कुछ टाइम से है उनको पता होगा कि स्पेशली उस टाइम पे डेंगू सीजन में दिल्ली में खाली बेड नहीं मिलता था. एंड वही हुआ, फिर हम अगले हॉस्पिटल में गए, वहां भी कोई बेड खाली नहीं, कुछ नहीं. एंड वहां पे डॉक्टर ने कहा ऐसे आप घर जाइए, ये कीजिए, कुछ होगा तो फिर आप बताइएगा. मैं गया वापस एंड उस दिन के बाद से माई रिकवरी स्टार्टेड. ये मैं किस लिए बता रहा हूँ संगत जी कि बहुत पहले ही गुरुजी ने ऐसा बताया था कि जो भी तुम्हारे कष्ट हैं, और कई लोगों के साथ गुरुजी ने जिनका हॉस्पिटल स्टे मान लो 10 दिन का था 10 महीने का था, वो चुटकियों में उनका वहां पे स्टे कटवाया है. तो कहीं ना कहीं मेरा बिलीफ ये है कि शायद मेरा लिखा था बहुत बड़ा हॉस्पिटल स्टे
वो गुरुजी ने 10 मिनट मुझे उस बेड पे लटवा के मेरा वो पूरा का पूरा कष्ट वहां से वो काट के एंड मुझे वापस रिकवर करके बॉम्बे ले आए। उसके बाद मैंने वो जो मिनिस्ट्री वाली जॉब थी इट वॉज अ शॉर्ट असाइनमेंट, तो आई केम बैक एंड ज्वाइन माई जॉब। तो यहाँ पे भी संगत जी थोड़ा रिवाइंड करके मैं जा रहा हूँ कि जब मेरे को वो ऑफर आया था काम करने का, तो मेरी सिचुएशन ऐसी थी कि माई सिस्टर वॉज सॉर्ट ऑफ जस्ट आउट ऑफ कॉलेज एंड आई वॉज दी ओनली अर्निंग मेंबर ऑफ द फैमिली एंड मिनिस्ट्री में वर्किंग में वुड हैव मेंट अ बिग बिग पे कट फ्रॉम माई जो मेरी उस टाइम की सैलरी थी। तो इट वॉज नॉट एन ईजी डिसीजन बट आई सेड कि चलो बात अब मिली अपॉर्चुनिटी तो कुछ तो करना है। आई वेंट एंड ओपनली टॉक टू माई बॉस कि मुझे ऐसी ऐसी अपॉर्चुनिटी आई है, आई डोंट वॉन्ट टू लीव माई जॉब, मुझे सिर्फ 6 महीने का सबैटिकल चाहिए। अब मैं अपने बॉस को ऑन द फेस बोल रहा हूँ कि 6 महीने मुझे जाके किसी और के साथ काम करना है, आप 6 महीने तक मैनेज कर लेना, फिर मैं वापस आके ये नौकरी करूंगा। मतलब दिस इज, अगर कोई ऐसे बोले तो मतलब मेरे हिसाब से तो उसको वो भगा देना चाहिए था मेरे बॉस को मुझे, बट माई बॉस अग्रीड एंड शी सेड कि नहीं दिस इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर यू एंड शी फॉट विद हर बॉस इन हांगकॉन्ग कि नहीं मुझे इस लड़के को अपॉर्चुनिटी देनी है ताकि ये वहां काम करे एंड वी विल टेक हिम बैक वंस ही कम्स बैक। तो वो जो एक मेरे पास वो था, अगेन वो ऐसा है गुरु जी की संगत जी की आगे क्या होना है नहीं होना है नहीं मालूम, बट उस टाइम पे मेरे लिए ये इम्पोर्टेंट था कि कहीं ना कहीं फॉर मी टू फोकस एंड एब्जॉर्ब एवरीथिंग आउट ऑफ दैट जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिली थी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में काम करने की, अगर एक वो जो बैकअप ऑप्शन उस टाइम पे वुड हैव गिवन मी लॉट ऑफ फ्रीडम एंड वो चाहिए था तो उन्होंने वो मुझे दिलवाया वहां से। एंड आफ्टर दैट एक्सपीरियंस आई केम बैक, आई रीस्टार्टेड माई वर्क इन दी सेम कंपनी दैट आई वॉज एंड वही है कभी कभी मतलब जितना ही आप समझा लो, मैं जितना ही कोई भी कुछ भी बोले, हम एंड ऑफ द डे हैं तो माइंड ड्रिवन इंसान ही। तो वापस आके लगने लगा कि अरे अब तो मैं इतना अच्छा काम वहाँ पे करके आया हूँ, इतना कुछ सीख के आया हूँ, तो मेरा तो थोड़ा कुछ और प्रोग्रेस होना चाहिए, आई शुड गेट मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी या प्रमोशन मिलना चाहिए। एंड ये ऐसे ही मैं अपने आप से गुरु जी से बात कर रहा हूँ घर पे बैठे बैठे संगत में सत्संग में। एंड नेक्स्ट वीक माय बॉस एंड हर बॉस दे टेल मी कि दे हैव डिसाइडेड टू सॉर्ट ऑफ इंक्रीज सॉर्ट ऑफ माय रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड द ओवरऑल सेटअप। तो ये भी मैं किस लिए शेयर कर रहा हूँ कि अभी जैसे किसी संगत ने पहले भी कहा कि अगर आप दिल से प्रे करो, अगर आप शिद्दत से कुछ गुरुजी से मांगो या करो तो वो आपको देंगे। अब वो आपके ऊपर है कि मतलब आइडियली तो हमें गुरुजी जो सबसे चीज मांगते हैं वो बहुत मुश्किल है कि तुम सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो, बट रिचुअल्स फॉलो करना बहुत ज्यादा इजी है, मतलब पूजा करना बहुत इजी है, बट सब कुछ छोड़ना गुरु के ऊपर एंड अपना कंट्रोल गिव अप करना मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल चीज है, जितने ज्यादा हम माइंड ड्रिवन हो गए हैं आज की डेट में। तो कहने में लगता है बहुत इजी है जो गुरुजी मांग रहे हैं, बहुत सिंपल जरूर है, बट आज की जैसी हमारी सिचुएशन हो गई है उसमें वो बहुत बहुत मुश्किल है, बट एट द सेम टाइम दैट इज द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ डिवोशन इफ यू आस्क मी, टू हैव कंप्लीट ट्रस्ट ऑन हिम। एंड मेरे लिए खुद भी वो है कि हाँ, टू स्टॉप आस्किंग हिम फॉर दीज स्मॉल स्मॉल थिंग्स कि गुरुजी ये करा दो, गुरुजी वो करा दो, ऐसे करा दो, वो करा दो। एनीवेज तो वापस 2000 जब मैं आया वापस तो जॉब स्टार्ट किया, बट कहीं ना कहीं वो था कि नहीं कुछ और करना है लाइफ में, नहीं कुछ और करना है, नहीं कुछ और करना है। तो आई डिसाइडेड कि मुझे US जाना है MBA करने। अब फिर अगेन जो भी अगर किसी को पता चला कि ये ऐसा सोच रहा है तो हर एक को लगता था ये इससे क्या स्टूपिड आदमी है, अभी इतनी अच्छी नौकरी है, सब कुछ सेटल्ड है, मम्मी वगैरह भी साथ में बॉम्बे में, इसको अभी उठ के US क्यों जाना है MBA करने, सब कुछ ठीक तो है, शादी के बारे में सोचे, अभी क्या इसको MBA करना है। बट मुझे था कि नहीं मुझे करना है एंड ये मेरी इच्छा पहले से ही थी जब मैं अंडर ग्रेजुएट में था IIT में। तो आई डिसाइडेड कि नहीं ये तो मुझे करना है एंड लेट्स सी कैसे होता है। तो मैंने उसकी प्रिपरेशन करी, एप्लीकेशंस लिखी, GMAT वगैरह दिया। GMAT में आई गॉट अ स्कोर ऑफ 770 जो कि काफी अच्छा था एंड विच मेड मी विच क्वालिफाइड मी फॉर पोटेंशियल स्कॉलरशिप्स आल्सो।
एंड आई गॉट एन एडमिशन इन द चॉइस ऑफ द स्कूल दैट आई वांटेड टू गो टू. वो वहां पे ऑन टॉप ऑफ दैट आई गॉट अ स्कॉलरशिप, पार्ट स्कॉलरशिप, जिसकी वजह से दी फाइनेंशियल बर्डन थोड़ा कम हुआ. नॉट ओनली दैट संगत जी, वही है कि गुरु जी आपका पूरा ध्यान रखते हैं, इन द सेंस कि आई वॉज स्टिल ट्राइंग टू फिगर आउट दी रिमेनिंग फाइनेंस पार्ट, बिकॉज कहीं ना कहीं आई हैव टू इंश्योर कि बिकॉज आई विल नॉट बी अर्निंग फॉर दोज टू ईयर्स, तो आई हैव टू प्रोवाइड फॉर माई मदर एंड माई सिस्टर हु वुड लिव इन इंडिया एंड टेक केयर ऑफ माई एक्सपेंसिस एंड ट्यूशन फीस इन US. तो आउट ऑफ नो वेयर विदाउट मी आस्किंग वन ऑफ आर फैमिली फ्रेंड्स, अ वेरी वेरी सॉर्ट ऑफ जेंटल सोल, ही अप्रोच्ड मी ऑन हिज ओन एंड सेड कि आई अंडरस्टैंड दैट दिस इज ऑल्सो बिग फाइनेंशियल डिसीजन एंड ही न्यू अबाउट माई सिचुएशन. तो उन्होंने अपने आप से कहा तुझे जितनी जरूरत हो जस्ट आस्क मी, नो क्वेश्चन आस्क, नथिंग. एंड it was a very very big help for me at that time, in the sense ki it takes away a lot of load from you. Main US gaya sangat ji, wahan pe I sort of started studying, and I think agar main wahan apni class dekhu aaj hindsight mein jo baki log the on paper, matlab to be honest it was not as if I was the most brilliant or the most sort of experienced person, but because of Guruji's grace, I had applied to only 4 roles for internship. Jabki anybody who's exposed to that would know ki US mein MBA mein aap kam se kam nahi to 20-30 jagah apply karte hain internship ke liye, because it is a make or break for your step outside of MBA. But I only applied for 4 positions, which काफी लोगों को लगा ये क्या रिस्की है, क्या नहीं है, क्या नहीं है. But वही है कि या तो आप मतलब था तो करना है तो किया. And Sangatji, because of his grace, I got through all the 4 till the process that I went through. And कहीं से भी मुझे rejection नहीं आया. I picked up an offer, completed my MBA, and then decided to come back to India. अब पहले लोगों को लग रहा था ये stupid आदमी है कि ये US जा क्यों रहा जब यहाँ अच्छी खासी नौकरी है. फिर जब वहां से वापस आने लगा तब सबको लगा कि अब ये क्या कर रहा है, क्या आना है. But गुरुजी, Sangatji, when I look back now, I think वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट डिसीजंस कि अब मुझे वहां से जो वापस आना था, एंड वाज बिकॉज जो वो पूरी प्लानिंग थी ऑफ मी कमिंग बैक, आई थिंक समवेयर प्लेड अ वेरी बिग रोल इन द लाइफ पार्टनर दैट आई हैव टुडे, एंड विच हैज बीन अ वेरी वेरी लाइफ चेंजिंग थिंग फॉर मी. कि अभी जब हमारी जर्नी है साथ में एंड टुगेदर, एंड देन जो भी हम चीजें कर रहे हैं साथ में, एंड द वे वी आर ग्रोइंग, आई थिंक जो मेरे आफ्टर US आने के बाद का जो यहाँ का एक्सपीरियंस है इन अंडरस्टैंडिंग वॉट इट इज ऑल अबाउट, और जो गुरु जी समझाना चाहते हैं वो इट इज इवॉल्विंग टू अ नेक्स्ट स्टेज. तो अगर मैं जस्ट थोड़ा रिवाइंड करके पीछे जाऊं कि जब मैंने 2003 में गुरु जी के पास जाना शुरू किया, एकदम पूरा फुल फोकस था गुरु जी IIT, गुरु जी IIT, गुरु जी IIT. बट उससे जब आगे आगे बढ़े, धीरे धीरे समझ में आया कि नहीं, इट इज नॉट अबाउट दोज थिंग्स. फिर एक फेज बीच में ऐसा था जहां पे हाँ समझ भी आ रहा है कि गुरुजी और बहुत बड़ी चीज कोई देने आए हैं, समझाने आए हैं, एंड बट कहीं ना कहीं नहीं, अभी भी कुछ चीजें तो चाहिए थी, ये हो जाए, वो हो जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए. आई थिंक अभी इट इज नाउ अबाउट मी इवॉल्विंग टू द नेक्स्ट स्टेज वेयर आई जेन्युइनली गिव अप ऑन ये छोटी छोटी चीजें मांगना, एंड एक्सेप्ट कि इवन जो हम एक सांस ले रहे हैं आज, हम जो जिंदा हैं ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक, जहाँ लेफ्ट राइट सेंटर आपको नहीं पता कब आप ये इन्फेक्शन ले लें, द फैक्ट कि हम सब सेफ हैं एंड वी आर हेल एंड हार्टी इज ओनली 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 बिकॉज ऑफ हिम. एंड द ओनली थिंग वी हैव टू डू इज ट्रस्ट ऑन हिम कम्प्लीटली. आपसे पहले तो ये मुझे खुद के लिए समझाना मतलब बहुत जरूरी है कि इट इज इजियर सेड देन डन. मैं अपने आप को पिछले 10 साल से ये समझा रहा हूँ, बट कहीं ना कहीं बीच बीच में आई कीप लूजिंग ट्रैक ऑफ इट. बट अल्टीमेटली आई थिंक द अल्टीमेट थिंग वही है कि ना गुरुजी ने कभी कहा पूजा करो, ना गुरुजी ने कभी कुछ कहा कि तुम ये करो, वो करो, ये चढ़ाओ, ये मत खाओ, वो मत पियो, ऐसा मत ये देखो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं. उन्होंने सिर्फ कहा एक अच्छा इंसान बनो एंड सारी चीजें मेरे पे छोड़ दो. बट वही जो दो सबसे सिंपल चीजें थी, आई थिंक एंड जस्ट आउट ऑफ प्योरली आउट ऑफ पर्सनल एक्सपीरियंस, जितने माइंड ड्रिवन हम हैं आज की डेट में, जितने लॉजिकल हम अपने आप को समझते हैं, those are the 2 most difficult things to do. But I hope and with his blessings
I reach a stage where I am able to completely let go of that feeling ki I am controlling things. Jai Guruji.